ਆਈ ਚੱਲ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜਾਫਰ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈ ਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮਾਈ ਤੁਮਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਕੀ ਦਿੱਤਾਈ ਤੇ ਮਾਈ ਕਹਿ ਲਗੀ 2000 ਬੱਕਰੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ ਨਾਲ 2000 ਦਿਰਮ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜਾਫਰ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਅਥਰੂ ਆ ਗਏ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਰੱਬ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਲ ਦਿੱਤਾ ਏ ਭਾਈ 2000 ਬੱਕਰੀਆਂ ਨਾਲ 2000 ਦਿਰਮ ਮੈਂ ਵੀ ਦੇਣਾ ਵਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜਾਫਰ ਵੀ ਮਾਈ ਨੂੰ ਮਾਲ ਦਿੱਤਾ ਮਾਈ ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀ 'ਚ ਜਾ ਰਹੀ ਜਦੋਂ ਮਾਈ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀ 'ਚ ਚੱਲਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਈ ਤੇ ਮਾਈ ਦੇ ਖਾਵਤ ਵੇਖਿਆ ਬੱਕਰੀਆਂ ਵੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਮਾਲ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਖਾਵਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦੱਸ ਤੇ ਸਹੀ ਕਿਹੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕੀਤਾ ਅਜੇ ਇੰਨੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਮਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਏ ਮਾਈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦੀਆਂ ਸਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਬੱਕਰੀ ਤੋਂ ਲੜਦਾ ਰਹੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੇ ਮਾਲ ਵੇਖ ਲੈ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਸੈਯਦਾ ਇੱਕ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਦਿੱਤਾ ਸਰਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਨਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੈਰਾਬਾਦ ਵੀ ਕਹਿ ਜਾਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬੜਾ ਜ਼ੌਕ ਤੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਮਸੀਤ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਕੀ ਹੈ ਬਈ ਆ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਵੀ ਬੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੇ ਹਨ ਤੇ ਇਸ ਜੁਮੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫੋਨ ਕੀਤੇ ਹਨ ਤੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾਅਦਾ ਵਫਾ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵਫਾਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਕੀ ਦੇ ਚਰਚੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਖਾਵਤ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਅੰਦਰ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾ ਯੁਤਈਮੂਨ ਤਾਮਲਾ ਹੁਬਹਿ ਮਿਸਕੀਨ ਵ ਯਤੀਮ ਵ ਅਸੀਰਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮਸਕੀਨ ਆਜੇ ਤੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਯਤੀਮ ਆਜੇ ਤੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੋ ਕੈਦੀ ਮੰਗਤਾ ਆਜੇ ਤੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਐਸਾ ਕਰਾਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਖਾਵਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬਾਕੀ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁੱਲਾ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਇਸ ਘਰਾਨੇ ਦੀ ਪਾਕੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਘਰਾਨੇ ਦੀ ਸਖਾਵਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਐਸਾ ਸਖੀ ਤੇ ਲਜਪਾਲ ਘਰਾਨਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆਇਆ ਤੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਮੋੜਿਆ ਆਪ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਿਲਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਖਿਰਾਤ ਸੈਯਦ ਅਦਾਰਾ ਦੇ ਪੱਛੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬੜਾ ਲਜੀਪਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਸਖਾਵਤ ਸੈਯਦ ਅਦਾਰਾ ਦੇ ਬੂਵੇ ਮਿਲਦੀ ਏ ਉਹ ਹੱਥ ਦਾ ਚੰਡਾ ਬਣਾ ਕੇ ਆ ਕੇ ਬੜਾ ਲਜੀਪਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਦਰਾਨਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਬੜਾ ਲਜੀਪਾਲ ਹੈ ਤੇਰਾ ਦਰਾਨਾ ਤੇਰੇ ਟੁਕੜੋਂ ਤੇ ਪਲਦਾ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਟੁਕੜੋਂ ਤੇ ਪਲਦਾ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨਾ ਯਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲੀ ਆਵੇ ਤੇ ਖਾਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮੇ ਹਸਨ ਪਾਕ ਦੀ ਬਾਰਗਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲੀ ਆਇਆ
आ कहते कि तिले पाला मैनू ना हाजत है, मैनू माल चाहिए, मैनू कोई जरूरत है, मेरी मदद की जाए। हजरत इमाम हसन के बारगाह चाह के सिर्फ इन्ने जुमले बोले, अली का पुत्र बोल के फरमाते ने चुप कर जा, तेरी हाजत पूरी की जाएगी, तेरी हाजत पूरी होगी। हूँ तवज्जा रखिया जे, खादम करीब बैठा है, उन्हें कहा जरूर मंगता आया, उन्हें बस इन्नी गल ही आखी है मैनू हाजत है, मैनू कुछ चाहिए, तो तुसा पुछो तो सही की चाहिए, कदों चाहिए, किन्ना कुछ चाहिए, तुसी बस इन्ना कह दिता, उन्हें कह दी हाजत है तुसी, फिर मैं पूरी हो जाएगी। एक ही तरीका। हजरत इमाम हसन पाक दियां खचोतरू आ गए, फिर मैं वह मंगता बन के आया, सवाली बन के आया, अगर मैं उन्हें पूछना शुरू हो जावा ना, तेनू की चाहिए, कदों चाहिए, किन्ना चाहिए, किस वेले चाहिए, जिन्नी देर वो खड़ा रहेगा उदियां नदरां झुकियां रहनगियां, मस्कीन है मंगता ते शर्मसार होकर मैं दसदा रहेगा, फिर मैं हसन जिन्नी देर उन्हें अपने सामने खिलार के पुछता रहा ना, दिन कियामत आना तो पूछने का सवाल भी हसन को किया जाएगा कि तेरे को आके मंगते सवाल किया, तेरे को आके हाजत मंद जरूरत मंद ने चीज मंगी थी, उन्होंने पूछता रहे हैं की चाहिए, कदों चाहिए, किस वेले चाहिए, फिर मैं बस मैं खिला रहा ता नहीं कि क्यामत हसन को पूछ ना हो। हूँ वेख्या जे अली दे पुत्र ने हाजत रसाई किन की थी, पूरी किन की थी उस मंगते की हाजत, कौन है दिवाली दे गुलामो, इमामे हसन ने खादम ने आवाज मारी, अपने नौकर ने आवाज मार के फरमाया जा दरा कापी पेंसिल लेके आ, सारा खाता लेके आ, हिसाब किया, जो तो हिसाब किया गया, अर्थ की लजपाला लेन देन कर करा के 2.5 लाख दिरम खर्चा महीने का बनता है। इमामे हसन ने फरमाया 2.5 लाख दिरम लैदा कर दियो, पिछे 50,000 दिरम बचता है, ओ मेरी बार गच ले खादम जाके 50,000 दिरम लेके आया, इमामे हसन ने सामने लिया आगे रखे, फरमाया मैं 500 दिनार भी रखे ने, दिनार भी ले ओ, खादम जाके 500 दिनार भी ले के आया, इमामे हसन 50,000 दिरम ते 500 दिनार सामने रखिया, मंगते नू फरमाया चुक के ले जा, अर्थ की लजपाला मेरे को चुके नहीं जाने, इमामे हसन ने फरमाया खादम नू जा मजदूर ले किया, जो तो मजदूर आया फरमाया पैसे चुक के सवाली दे घर छड़ गया, मजदूर नू फरमाया मजदूरी ये दे कोलो नहीं लेनी, सारा खर्चा निकाल के जो बचता सी मैं इनू दे दिते, हुण तेरी मजदूरी बाकी रह गई है, आ हसन दी चादर बच दिया, ए चादर तेनू तेरी मजदूरी विच दे देना, पर मैं जो है सी सारा कुछ ते दे दिता सवाली नू, ते तू मजदूरी ये दे कोलो नहीं लेनी, आ मेरी चादर है ते तेनू देना मजदूरी, एडे लजपाल ने कोई आ जाए ते खाली मोड़ दे ही नहीं, खाली मोड़ दे ही। हुण तवज्जो रखो, हजरत इमाम हसन एक, हजरत इमाम हुसैन दो, हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर तीन, ये तीनों शहजादे चले मदीने ते हज करन दा इरादा सी, मक्के वल जा रहे, ते होंदा की सी उदों समान ऊठा ते लद के अगे अगे ऊंट ते पीछे पीछे हाजी जांदे सन, वेला ऐसा बनिया कि काफिले नालों विछड़ गए, समान अगे गुजर गया, हाजी पीछे रह गए, ये तीन शहजादे काफिले नालों विछड़े ना, ते हुण सफर सी मक्के दा, जाना सी हज ते, ते रस्ते च जांदे जांदे प्यास भी लग गई ते भुख भी लग गई, एक कुली नजर आई ते कुली च माई बैठी है, हजरत इमाम हसन ते इमाम हुसैन ते अब्दुल्ला बिन जाफर करीब आके कह लगे माँ जी असी ना हाजी हाँ, तो सानू प्यास भी लगी है, भुख भी लगी है, तो सानू कुछ ना खाने दिता जाए, तो माई रोन लग पई, हजरत इमाम हसन ने फरमाया माँ जी रोंद क्यों जे, कहती घर है कुछ नहीं, रोनी ता वा एडे सोहने परौने खाली नहीं मोड़ी दे, एडे सोहने परौने खाली
नहीं मोड़ी दे, मैं तार रोई हां खान नु कुछ नहीं। हजरत इमाम हसन पर मैं मारी एक बकरी है ते सही। माई कह लगी फिर इंज करो बकरी का दुध चोक के ते तुसी पी लो। बकरी का दुध चोक के पी ते लिया, पर मैं मां प्यास ते मिट गई है पर भुख लगी है, खान नु कुछ दे। माई बड़ी सियाणी सी, माई कह लगी फिर इंज करो एक जना बकरी ज़बह करे, ओदी चमड़ी उतारो, गोश्त बना के मैनू दियो, मैं हांडी पका देनी आ ते तुसी खा लिया जे। शहजादिया बकरी जबा की थी, चमड़ा उतारिया, गोश्त बना के माई दे सामने रखिया, माई ने ना हांडी बना के दी थी। इन्हें शहजादिया रोटी भी खा ली, रोटी खा के जान लगे ते कह लगे अम्मा ले असी चलने आ ते तेरी खिदमत सानू याद रहेगी, बड़ी खिदमत की थी या। ते माई जे अज असी तेरे परौने बने आ, कदी साडी मेहमान बनेगी ना, असी भी इन्हें दी खिदमत करांगे, याद ही रखेंगे। अज बने आ तेरे परौने, कदी तू साडी मेहमान बने, फिर तेरी भी बड़ी खिदमत करांगे। कौन है दिवाली दे वाला मौज तो शहजादे जान लगे, माई कह लगी वे सोने ओ चंगी मां दे पुत्र लग दे, पुत्रों मैं तुआडी जिन्ने जोगी सा मैं खिदमत कर लई है, ते तुसी कह दे ओ मां जे कदी साडी मेहमान बनेगी तेरी खिदमत करांगे। पुत्रों मैं तुहानू जान दी कोई नहीं, मैनू मोहल्ले दा पता नहीं, बरादरी दा पता नहीं, कबीले दा पता नहीं, मैं ताड़ी मेहमान किवें बनाई। इमाम हसन माई वल वेख के फरमाया माई हैरान ना हो, जे साडा परौणा बनन नू दिल करी फिर मदीने आ, जे साडा परौणा बनन नू दिल करे ते अम्मा फिर मदीने आ जाए। इनी गल करके तीनों शहजादे चले गए। वेला गुजरता रहा, वेला गुजरता रहा, हालात ऐसे आ गए कि माई वो सारा मोहल्ला छड़िया ते माई मदीने चली गई, ते रहायश भी माई ने मदीने कर ली, ते हुन माई वडेरी हो गई। ते बुढ़ा बंदा जो हो जाए ना उम्र रसीदा, ते बहुत सारिया गल्लां ज़हन च रहिंदियां ते ज्यादा निकल जांदियां, ते बाद औकात बंदा बुढ़ा हो जाए ते किसी नूं सियाणदा भी नहीं। माई वडेरी ते माई ना हुन मदीने आ गई, ते इतनी गरीबी सी, इतनी गरीबी कि मदीने खजूरां दीआं गिटकां कट्ठियां करके ना वेच के घर दा गुजारा। एक दिन माई इन करके ना मदीने की गली च जावे पई, ते तुरदिया तुरदिया उस गली चो गुजरी जिस गली च हजरत इमामे हसन दा मकान है। जिस गली च हजरत इमामे हजरत इमामे हसन पाक का मकान, माई उस गली के अंदर आ गई। हजरत इमामे हसन दरवाजे के बाहर बैठे तो माई कोलों की गुजर गई। माई जो गुजरी, माई तो ना सियाने, अली के पुत्र माई न सियान लिया। माई ना पहचाने पर इमामे हसन ने माई नू पहचान लिया। हुण वेख्या जे अंदाज की है अली दे पुत्र दा, कौन है दिवाली दे गुलामो। इमामे हसन अपने खादम नू फरमाया, ओ जड़ी माई गुदर के गई है जा माई नू बुला के लिया। खादम माई नू लेके इमामे हसन दी बारगाह दे अंदर आया। इमामे हसन ने फरमाया माई पहचाने आई। माई कह लगी वे पुत्रा तेनू मैं नहीं पहचाने आ। इमामे हसन ने फरमाया माई इत्थे ही भुल गई है, दिन कियामत आवेगा असी तेनू उत्थे भी याद रखांगे। माई कह लगी वे सोने तेनू मैं पहचाने नहीं। इमामे हसन ने फरमाया माई उन्हां तिना हाजिया नू जाननी है जिन्हां नू बकरी का दुध भी पिलाया से गोश्त भी खिलाया सी। माई कह लगी हाँ मैनू याद आ गया है, मैं उन्हां हाजिया नू जाननी है। इमामे हसन ने फरमाया उन्हां हाजिया चो एक मैं। माई नू लेके जाके पानी पिलाया, खाना खिलाया। जो माई जा लगी मामे हसन फरमाया अम्मा ओतन असी मेहमान बन के आए सां, अज तू मेहमान बन के आई है। माई कह लगी शहजादिया खाना खिलाया, पानी पिलाया, आई अज बड़ी खिदमत कीती आ, मैं राजी हो गई। इमामे हसन फरमाया ना मां इंज ते कम नहीं बनना। जो माई जा लगी एक हजार बकरियां दितियां, नाल एक हजार दिरम माई नू दे दिते। देख के फरमाया माई ये मेरे वालों ले जा। जो माई जा लगी फरमाया अम्मा इंज ते ना जा, ये ते मैं अपना हिस्सा दिता है, बकरी मेरे वीर हुसैन भी खादी। अपने खादम नू फरमाया जा इनो
भाई हुसैन दे कोल ले जा। जदों माई आका हुसैन दी बारगाह दे अंदर आई, आका हुसैन भी माई नूं पहचान लिया। माई दी खिदमत कीती, 1000 बकरियां इमामे हुसैन भी दित्तियां, नाल 1000 दिरहम भी दे दिते। फरमाया माई ये मेरा हिस्सा है, बकरी अब्दुल्ला बिन जाफर भी खाती है। माई चल के हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर दे कोल आई, ते पुछया माई तुमा शहजादिया की दिताई। ते माई कह लगी 2000 बकरियां मिलिया ने, नाल 2000 दिरहम शहजादिया दे दिते ने। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर दिया अखा च अथरू आ गए। फरमाया उन्हां शहजादिया दा सदका रब ने मैनू बड़ा माल दिता है। भाई 2000 बकरियां नाल 2000 दिरहम मैं भी देना वा। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर भी भाई नू माल दिता। भाई बकरियां ते पैसे लेके मदीने दी गली च जा रही। जो भाई मदीने दी गली च चलते अपने घर दे करीब आई, ते भाई दे खावत वेखिया बकरियां भी आ रही, माल भी आ रे। खावत कह लगा, दस ते सही केड़ा कारोबार कीताई, अज इनियां बकरियां नाल इना माल लेके आई है। माई कह लगी, ओ मेरे सिर दिया साइया, जेड़ी एक बकरी तो लड़दा रे, सारियां बकरियां ते माल वेख ले। मदीने वाले सैयदा एक बकरी दा सदका दिता। एक बकरी दा एक बकरी दा सदका। वह खामद कदे कदे झिड़का मारदा सी, और राह जांदियां नूं बकरी खवा दित्ती आ। मुहल्ले दा पता नहीं, बरादरी दा पता नहीं, कबीले दा पता नहीं, ते तू उहनां नूं बकरी खवा दित्ती आ, पता नहीं मुड़ मत्थे लगन के ना लगन। ते माई कहण लगी, एक बकरी तो लड़दा रहे हैं, अज वेखिया ही उहनां एक बकरी दा सदका किंज उतारे आ, उन्हें एक बकरी के बदले की दी थी। एडे सखी थे लजपाल ने, ते मेरा इश्क ते विदान कहता माई दे खामद भी फिर एक नारा मारिया होना, जो इना माल वेख्या होना है। ते मेरा विदान है माई दा खामद भी है, कोई कहता है बड़ा लजीबा है तेरा सारिया कहने, बड़ा लजीबा है तेरा घराना। रसूल अल्लाह बड़ा लजीबा है तेरा घराना। रसूल अल्लाह तेरे टुकड़ों पे पलता है ज़माना या रसूल अल्लाह। तेरे टुकड़ों पे पलता है ज़माना।